इसके बारे में क्या बताना चाहते हैं आप? हम बताएंगे। आज हम आए हैं अमृता के पास, यानी गिलोय गुच्छ। इसे गिलोय बोलते हैं, गांव में गुच्छ बोलते हैं। इसका नाम है अमृता। अमृता इसलिए बोलते हैं, ये इंसान के लिए अमृत के समान है। इसका इस्तेमाल हर किसी को करना चाहिए। स्वस्थ हो तब भी करना चाहिए, जो आगे को दिक्कत ना हो। तो मैं आज बताऊंगा जिनका बीपी हाई या लो हो जाता है उनके लिए। जिनका बीपी हाई हो जाता है वो इस गिलोय को ले लें। इतना टुकड़ा ले लें, इतना, लगभग इतना इतना टुकड़ा ले लें। मुठा से मोटा हो, जो थोड़ा पतला है तो इसका जूस बनाकर पिएं। इसका जूस बनाकर पिएं तो हाई बीपी लो हो जाता है, नियंत्रण कंट्रोल हो जाता है। और जिसका बीपी लो हो गया है वो इतनी कुछ ले लें, यानी अमृता इतनी ले लें और काढ़ा बनाए। 250 ग्राम पानी में काढ़ा बनाएं और जब 125 ग्राम पानी रह जाए तो उसे छान कर पिएँ। गुनगुना पानी पिएँ तो जिनका लो बीपी है उनका बीपी कंट्रोल हो जाता है। बीपी के लिए भी एक बहुत बढ़िया है। और इसका काढ़ा पीने के कई लाभ हैं। काढ़ा पीने के कई लाभ हैं। शुगर को कंट्रोल करे, दर्द को शांत करे, जोड़ों के दर्द को शांत करे, सर्दी जुकाम बुखार, मलेरिया का बुखार, टाइफाइड बुखार कोई भी हो, फैटी लीवर हो, लिवर की कोई दिक्कत हो, पीलिया हो, इसका काढ़ा कई रोगों में ये काम करता है। तो इसलिए ये अमृत के समान है। इसीलिए इसे अमृता कहते हैं। तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। ये हर जगह मिलती है और इससे कोई नुकसान नहीं है इसका काढ़ा पीने से। तो इसका ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। वीडियो को लाइक और वो शेयर करें और हमारे चैनल को फॉलो करें, जो आगे से आने वाली जानकारियाँ ज़्यादा से ज़्यादा आपको मिल सकें। नमो बुद्धाय।